ठीक है। इस बार 12th का परीक्षा दी थी, कितना नंबर लाई? 350। चलो 350 नंबर लाई हो। ये रिजल्ट का श्रेय किसको देना चाहती हो? अपने माता पिता और गुरु। चलो, और इस कोचिंग के विषय में क्या कहना चाहती हो? कोचिंग में अनाथ बच्चा, गरीब बुजुर्ग सभी के बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, जिसको पैसा नहीं रहता उसको फ्री में पढ़ाया जाता है किस और बच अच्छे से अच्छी शिक्षा दी जाती है। अच्छा चलो ठीक है। और ये चलो, और क्या फैसिलिटी मिला यहाँ का? छोटी छोटी बहन को क्या कहना चाहती हो? सबको कहना चाहते हैं जो नहीं पढ़ पाती है वह अपना आकर पढ़े।